Stenson. Good morning, one and all. I am Kalpana Patel, Assistant Professor, Civil Engineering Department, RNGPIT, Wadoli. Welcome you all to this one webinar series on behalf of Civil Engineering Department, RNGPIT, Wadoli. Today, Civil Engineering Department has organized webinar on Sustainable Infrastructure Development and Natural Geosynthetics by our expert, Mr. Amit Kumar R. Chauhan. Welcome you, sir, on behalf of our institute. It is a good pleasure for me to introduce our expert, Mr. Amit Kumar R. Chauhan. He has completed his bachelor and master degree in water resource management from Government Engineering College, Surat. He has 5 years experience in academic. His major exports involve water resource management, advanced hydrology, soil mechanics, and concrete technology. Presently, he is Assistant Professor and Head of the Department of Civil Engineering Department at Lakshmi Institute of Technology, Saregama. Today, he is going to talk to us about introductions to sustainability, types and application of geosynthetics, and also introductions to natural geosynthetics and their application and types of natural geosynthetics. Thank you, sir. I request to Amit, sir. Now begin the session. Hello, everyone. Welcome to this lecture on Sustainable Infrastructure Development and Natural Geosynthetics. I am Amit R. Chauhan, Head of Civil Engineering Department, Lakshmi Institute of Technology, Saregama. Want to thank the Director and the HOD of Civil Department from RNGPIT, and I also want to thank Professor Kalpana Ma'am for inviting me for this lecture. Basically, this lecture will cover the various topics regarding geosynthetics and the use of natural geosynthetics in this present society, so that we can make a sustainable infrastructure development and we can decrease the depleting resources which are depleting by day by day. Okay, first of all, the point is, what is sustainability? What is sustainability? Sustainability is basically about stopping the degrading quantity of natural resources. As we all know, we are using dredging of river sand from river, which is decreasing the amount of sand day by day. We are cutting the rocks and we are generating the aggregate. That way, we are creating a huge problem that is going to create a depletion of all such resources in future. The main part is, we should make sure that the future generation is able to use these kind of quantities in future. And we should make sure that we can keep the society in such a way where they can use such kind of resources in a plenty amount. And the most important topic is, we should be able to generate a good amount of employment for rural people so that they can also sustain in future. The present condition is, the villagers and the rural peoples are not able to get good amount of job. The main part is, we can use the locally available material, and that is going to generate the jobs for the villagers. And that is going to decrease the amount of carbon uses, because we are transporting the material from other cities and other kind of places, and that is creating more amount of problem. The main funda is to use the locally available material, and that is sustainability. In that way only we can make sure that the future generations are able to use the same amount of material. Now, how we can use geosynthetics for sustainability? The first part is, we can use all the geosynthetic materials for different kind of structures. The first part is, we can use for the replacement of aggregate and soil change. The first part is, we can use in case of aggregate, in case of soil, or in case of any kind of structure where we need to enhance the soil property or enhance the slope protection. We can also promote the use of locally available materials, and that way we can decrease the carbon footprint. The main point is to increase the rural employment. And there are many locally available materials which can be very much helpful for construction activities. In this figure, you can see that geosynthetic can be used for different kind of functions like fluid transmission, filtration, separation, protection, and tensile member.
जैसा हमें पता है कि इन केस ऑफ एनी सिविल इंजीनियरिंग प्रोजेक्ट वी नीड टू ट्रांसमिट फ्लूइड, बट एट द सेम टाइम हमें यह ध्यान रखना है कि जो सॉलिड पार्टिकल्स है जैसे हमारा सॉइल है वो इरोड ना हो. तो इन दैट कंडीशन वी कैन यूज जियोसिंथेटिक इन विच द फ्लूइड विल ट्रांसफर फ्रॉम वन पॉइंट टू अदर एट द सेम टाइम योर सॉइल विल नॉट इरोड. द अदर पार्ट इज फिल्ट्रेशन बिटवीन टू लेयर्स. Then we can use for the purpose of slope protection, as we see that there are number of avalanche, then landslide, or other kind of stone falling from the mountains. In that condition also, we can use geosynthetics. Or in case of any kind of embankment failure, that is a slope failure. In that case also, we can use geosynthetics. Change. These are the different kind of geosynthetic materials available. We all know that geotextile, geogrid, geonet, and geomembrane. पर जो अभी नया टॉपिक है वो है आपका prefabricated vertical drain जिसे हम PVD बोलते हैं. Then your geosynthetic clay liner, geocell, and geobag and geotubes. These kind of new structures are used in modern times, which can be very much helpful, where we want to use locally available material at the same time low cost material. Change. First one is your geotextile. Geotextile is very basic material which is used at every location. It is basically a permeable fabric material. Iska function is to separate, filter, reinforce, and protect the material. It is made from polypropylene and polyester. All the geosynthetic materials are made from basic monomer which are combined by using polymerization. And different monomers can be polypropylene or ester or other kind of styrene kind of monomers. They can be of three different types. First one is your woven, second one is your needle punched, and third one is heat bonded. These are very basic material which is used by every person. You can see on the highway also that they are using geotextile for the overlay layers. So this is very common. Next one is your geogrid. Geogrid is basically used for the purpose of to reinforce the soil. They are cage kind of structure. You can see that they are used to enhance the tensile property because soil is not having that amount of tensile strength. It can easily settle based on the application of your load. In that condition, we can easily use geogrid to reinforce the soil against the tensile forces. Change. The other material is geonet. Geonet is basically a parallel cage kind of arrangement. You can see in the figure that they are not having a square kind of arrangement, they are having a diamond kind of arrangement. So in that case, it can be very easily used as drainage, or they can combine with geotextile material so that they can function as a geocomposite, and they are basically used in case of retaining wall. Matlab agar retaining wall hai uske andar koi bhi leakage ka problem hai to on the back side of retaining wall you can use such kind of geonet for the purpose of easily removing the water from the retaining wall. Change. Geomembranes are basically impervious, low permeability material. They are used to control the fluid and gas transmission from one point to other point. So in that case, you can see in the figure, a figure make example like canal lining ka. So this is used as a lining material which can easily stop the migration or the transmission of fluid from one point to other. And that way we can easily stop the erosion of canal. Change. Now this is very important, prefabricated vertical drains. Most of us know that vertical drains are used for easily remove the pore water pressure, but no one is using it. You can easily use such kind of materials for your project also. On the left side you can see that there is an image in which there is very large drainage path, and because of that in case of soft soil, jo hamari soft soil hoti hai uske andar easily consolidation nahi hota. उस कंडीशन में क्या होता है कि इट टेक्स अराउंड 5 इयर्स और 6 इयर्स टू कंसोलिडेट ओनली द सॉइल. अगर कंसोलिडेशन नहीं होगा तो सेटलमेंट नहीं होगा, और कंस्ट्रक्शन करने के बाद अगर सेटलमेंट हो तो प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे. तो इन दैट कंडीशन आप वर्टिकल ड्रेन्स यूज कर सकते हैं. यू कैन सी ऑन द राइट साइड इमेज यहाँ पे बहुत सारे वर्टिकल ड्रेन्स यूज किए, और वर्टिकल ड्रेन्स यूज करने का फायदा क्या है कि जो ड्रेनेज पाथ है वो बढ़ जाएंगे. ड्रेनेज पाथ बढ़ने से क्या होगा कि इजिली कंसोलिडेशन होगा, पोर वाटर प्रेशर डिक्रीज होगा, और यू कैन मेक योर स्ट्रक्चर फास्ट. और वर्टिकल ड्रेन्स आप यूज कर सकते हैं बाय यूजिंग नेचुरल जियोसिंथेटिक्स आल्सो. बहुत सारे जूट फाइबर्स है या कॉयर फाइबर्स है. कॉयर फाइबर्स बेसिकली कोकोनट फाइबर्स होते हैं, और जूट फाइबर्स हम प्लांट में से निकालते हैं फ्रॉम जूट प्लांट्स. ओके चेंज.
Now, this one is also very important, geosynthetic clay liner. This is not used by any student, but this is very important that this clay liner can be used as hydraulic barrier consisting of a layer of bentonite. Or bentonite ke andar kya hoga ki montmorillonite ka amount zyada hoga. Montmorillonite kya hota hai? It is basically a clay mineral which is having a expanding property. So ye jo GCL hai, iska layer sabse bottom mein hoga. Agar suppose aapne ek structure banaya hai aur aap chahte hai ki koi transmission na ho ya koi cracking na ho aapke geosynthetic ke andar, to uske niche as a protective measure aap GCL add karenge. Aur GCL ke contact mein agar koi bhi fluid aaya, suppose aapke geotextile ke andar koi cracking hua aur water pass ho ke GCL ke contact mein aaya, to GCL kya karega ki GCL ke andar ये जो बेंटोनाइट स्लरी है या बेंटोनाइट पाउडर है सॉरी, वो पाउडर स्वेल होगा और वो क्रैक्स को फिल करेगा. तो जियोसिंथेटिक क्ले लाइनर क्या एक प्रिवेंटिव मेजर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है. चेंज नाउ, जियोसेल्स आर वेरी कॉमन बट दे आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट. इवन दे आर वेरी कॉमन, नोबडी इज यूजिंग इट फॉर स्टूडेंट प्रोजेक्ट. इन रियल लाइफ एवरी वन इज यूजिंग, बट वी आर नॉट यूजिंग इट फॉर एनी काइंड ऑफ प्रोजेक्ट वर्क. They are very important. You can see it is a 3D kind of arrangement in which there are cellular arrangement and you can easily drain the water. They can be used with soil, they can be used with aggregates. You can easily make steep slope. The most important part is slope failure or embankment failure or any kind of earthen dam failure, because in case of earthen dam there is ingress of water because of upstream slope water. In that condition also you can easily use geosel to reinforce the soil. And they are made welded by using ultrasonic process. Change. Now everyone wants to make a project on geosynthetic, but no one wants to do any kind of test. किसी को test नहीं करना. अगर आपको properties पता होगा तो based on properties you can use the proper kind of geosynthetic available. And based on those properties only आप select कर सकते हो कौन सा material कहाँ पे use होना है. Because based on application आपको पहले पता होना चाहिए कि particular site पे आपको use किस बात के लिए करना है. Whether you want to use for any kind of separation layer or filtration process, so based on that you can use these physical property. First one is your physical property, second one is mechanical, third one is hydraulic, and fourth one is endurance and degradation. Now physical mechanical bahut common hai, but main property are hydraulic, means ki hydraulic permittivity kitni hai, kitna water transmit kar raha hai. Endurance level kya, endurance means ki how much time your geosynthetic can sustain in the real world problem. And what is the amount of degradation, means ki agar jo bhi surrounding soil hai wo decomposive hai ya to fir impact load kaisa, based on that condition aapka structure kaise behave karega. Theek hai, change. First one is your physical property. Physical property bahut basic hai, specific gravity hai, mass per unit area hai, thickness and stiffness hai. This is very common, to ye discuss karne ki zarurat nahi hai because bahut sare important points abhi aur baki hai. Agar aapko IS code refer करना हो तो यू कैन इजिली गो टू बी आई एस साइट एंड यू विल फाइंड मेनी IS code रिगार्डिंग जियोसिंथेटिक्स. और यू कैन यूज ESTM codes also, American Society for Testing Machine Material, sorry. In that condition, आप वो वेबसाइट भी यूज कर सकते हो टू रेफर वेरियस काइंड ऑफ जियोसिंथेटिक codes. चेंज. द नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज मैकेनिकल प्रॉपर्टी. फर्स्ट वन इज कंप्रेसिबिलिटी, टेंसाइल स्ट्रेंथ. दीज आर वेरी कॉमन. द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज सीम स्ट्रेंथ. सीम स्ट्रेंथ का मतलब क्या होता है कि जहाँ पे दो आपके जियोसिंथेटिक ज्वाइन हो रहे, बिकॉज जियोसिंथेटिक या जियोटेक्सटाइल का लेंथ बहुत ज्यादा नहीं होता है, 5 to 6 meters होता है. और आप जब रियल वर्ल्ड में जाओगे तो आपको यू नीड 100 meters ऑफ जियोसिंथेटिक या जियोटेक्सटाइल. इन दैट कंडीशन यू हैव टू सीम द जियोसिंथेटिक्स. तो वहाँ पे सीम स्ट्रेंथ आपको फाइंड आउट करना बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो सीम पोजिशन पे कोई लीकेज तो नहीं है, या तो क्रैक नहीं है, या तो टेयरिंग तो नहीं है, बस्टिंग तो नहीं हो रहा है. तो दीज आर द डिफरेंट टेस्ट. पंचर टेस्ट इसके लिए यूज होता है बिकॉज जियोटेक्सटाइल के ऊपर बहुत सारे एग्रीगेट्स होते हैं और इम्पैक्ट की वजह से क्या हो सकता है कि जो नीडल शेप ऑफ एग्रीगेट्स है दे कैन इजीली पंचर दी जियोटेक्सटाइल. चेंज. यू कैन सी वन एग्जांपल. यहाँ पे जो लेफ्ट साइड का फिगर है वहां पे आप देख सकते हो कि दो ग्रिप है, ग्रिप के बीच में एक जियो टेक्सटाइल को अटैच किया है, फिर उसे स्ट्रेच किया है. इन दिस वे यू कैन टेस्ट दी टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ दी जियो टेक्सटाइल एंड द IS कोड इज 13325 1992. इन दैट वे यू कैन बी गो फॉर वेरियस IS कोड, बिकॉज बहुत सारे IS कोड है, एक दो नहीं है, फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ टेस्टिंग मटेरियल्स. तो आपको IS कोड रेफर करना चाहिए फॉर प्रॉपर गाइडलाइंस. चेंज. दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ पंचिंग स्ट्रेंथ टेस्ट. आप देख सकते हैं कि एक कंटेनर यूज किया है, उसके ऊपर एक दो प्लेट्स है, प्लेट्स के बीच में हमने जियो टेक्सटाइल को फिक्स किया है और ऊपर से एक प्रोब है. प्रोब इज काइंड ऑफ निडल,
वो निडल का डायमीटर है 8 mm और जो आपका कंटेनर है उसका डायमीटर है 45 mm। जब आप ये निडल यूज करोगे या उसको इन टेक्निकल वर्ड्स कह सकते हैं हम प्रोब, हमें प्रोब यूज करना चाहिए, और प्रोब जब इसके अंदर पंच करेगा तो कितना न्यूटन ऑफ लोड लग रहा है वो आपको फाइंड आउट करना है, एंड दैट विल गिव यू दी पंचिंग स्ट्रेंथ ऑफ दी मटेरियल, एंड दिस इज टेकन फ्रॉम ASTM D4833 चेंज। नाउ दिस इज इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टीज, हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज, बिकॉज हमें सिर्फ मटेरियल वहां पे प्लेस नहीं करना, हमें ये चेक करना है कि हाउ इट इज बिहेविंग विद द सॉइल, मीन्स के बाय टाइम कैसे वाटर ट्रांसमिट हो रहा है या क्लॉगिंग तो नहीं हो रहा है। तो वो सारे प्रॉपर्टीज देखने के लिए हम हाइड्रोलिक प्रॉपर्टीज देखनी पड़ती है। फर्स्ट वन इज अपेरेंट ओपनिंग साइज, जस्ट लाइक योर सीव, आपने एक सीव देखा है, सीव के थ्रू हम क्या करते हैं कि सॉइल को सीव करते हैं, इन द सेम वे आपको जियोटेक्सटाइल के अंदर अपेरेंट ओपनिंग कैसा है, बेस्ड ऑन दैट ओपनिंग आपका वाटर ट्रांसमिशन कैसे हो रहा है या तो फिर आपका सॉइल पास हो रहा है कि नहीं या क्लॉगिंग हो रहा है कि नहीं, आपको चेक करना है। सेकेंड वन इज क्रॉस प्लेन परमेबिलिटी एंड इन प्लेन परमेबिलिटी, ये दो प्रॉपर्टी इसके लिए इंपॉर्टेंट है बिकॉज आपके जियोटेक्सटाइल के थ्रू लैटरली या नॉर्मली कैसे वाटर फ्लो कर रहे चेंज। दिस इज एन एग्जांपल ऑफ इन प्लेन परमेबिलिटी डिवाइस, यू कैन सी ऑन दी लेफ्ट साइड ग्रेडियंट ज्यादा है और ऑन दी राइट साइड हेड का अमाउंट कम है। तो लेफ्ट से राइट साइड जब वाटर फ्लो करेगा तो नीचे आप देख सकते हैं कि दो लेयर के बीच में हमने जियोटेक्सटाइल को सैंडविच किया है और उसके ऊपर लोड एक्ट किया है, बिकॉज आपको ये चेक करना है कि प्रैक्टिकल कंडीशन में कितना अमाउंट ऑफ लोड लग रहा है, वो रियल लोड आपको यूज करना है ऑन योर जियोसिंथेटिक, आपको चेक करना है कि लैटरली अगर वाटर फ्लो करेगा तो कितना अमाउंट ऑफ वाटर फ्लो हो रहा है बाय टाइम चेंज। यू कैन सी वन एग्जांपल के यहाँ पे ये जो टेस्ट यूज किया है इसके अंदर आप देख सकते हैं कि ब्लू कलर में जो लोड यूज किया है ऑन जियोसिंथेटिक और लेफ्ट से राइट साइड हमने वाटर फ्लो किया है। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपको छोटे छोटे प्रैक्टिकल पॉइंट्स देखने पड़ेंगे अगर आप जियोसिंथेटिक्स को यूज करना चाहते हो। अगर आप यूज करना चाहते हो तो आपको एप्लीकेशन देखना पड़ेगा एंड बेस्ड ऑन एप्लीकेशन प्रॉपर्टीज और टेस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज इट इज गोइंग टू बी अ फेक प्रोजेक्ट। एवरीवन वांट्स टू डू अ प्रोजेक्ट पर आपको ये पता नहीं चलता है कि कैसे उसे करना है, एग्जीक्यूट कैसे करना है, तो लोग वहां पे अटक जाते हैं एंड दे सिंपली यूज डिफरेंट फिगर्स एंड दिस इज कंप्लीटेड चेंज। नाउ बेस्ड ऑन डिफरेंट फोर्सेज एक्टिंग ऑन योर जियोसिंथेटिक्स, ये सारे प्रॉपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है, एब्रेशन है, ड्यूरेबिलिटी है, मेल्ट फ्लो इंडेक्स है, एस्फाल्ट रिटेंशन है। एब्रेजन का मीनिंग है कि बहुत सारे एग्रीगेट्स, बहुत सारा सॉइल जियोसिंथेटिक्स के ऊपर होता है, जैसे जैसे लोड एक्ट करेगा, लोड एक्टिंग की वजह से एब्रेजन बढ़ेगा। एब्रेजन का मतलब है कि कितना फ्रिक्शन फोर्स एक्ट कर रहा है ऑन द सरफेस ऑफ योर जियोसिंथेटिक्स। ड्यूरेबिलिटी इंपॉर्टेंट इसके लिए बिकॉज सॉइल बेसिकली वाटर के साथ सराउंडेड होता है और इट कैन डिकम्पोज द मटेरियल, तो बेस्ड ऑन योर पॉलीमर यूज उसका ड्यूरेबिलिटी पता चलता है। मेल्ट फ्लो इंडेक्स का मतलब ये है कि अगर आप पेमेंट के अंदर यूज करो जियोसिंथेटिक्स को तो कितना अमाउंट ऑफ टेम्परेचर इट कैन सस्टेन, ठीक है। एस्फाल्ट रिटेंशन का मतलब यह है कि अगर आपने बिटुमेन ऐड किया विद रिस्पेक्ट टू योर जियो टेक्सटाइल तो वो उसके साथ इजीली अडेप्टिव है कि नहीं, अगर वो अडेप्टिव नहीं होता तो इजीली वो रिमूव हो जाएगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है चेंज। यू कैन सी वन एग्जाम्पल ऑफ एब्रेजन टेस्टिंग बेस्ड ऑन IS एंड ASTM स्टैंडर्ड्स। यहाँ पे क्या करना है कि आपको दो प्लेट्स के बीच में जियोसिंथेटिक मटेरियल को अटैच करना है, 750 एब्रेशन साइकिल्स यूज करनी है बाय यूजिंग सैंड पेपर। यू ऑल नो दैट सैंड पेपर इज यूज टू रब दी स्मूथ टू स्मूथन दी डिफरेंट टिम्बर्स, सच काइंड ऑफ सैंड पेपर यू हैव टू यूज और आपको 750 साइकिल्स यूज करना है, यू हैव टू चेक वॉट इज द चेंज इन द वेट ऑफ योर जियोसिंथेटिक्स चेंज। नाउ इन केस ऑफ नॉर्मल वाटर कंडीशन इट इज अंडरस्टूड दैट there will be not that much amount of problems, but in case of sea kind of area, coastal kind of area, you have to check what is the durability of your geosynthetic material. In that condition, you can try a cyclic loading test in which you can keep sample of geosynthetic in salt water and the next day you can dry it in case of sun, and in that way you can do a cyclic loading of wetting and drying, and later you have to find out what is the change in the your material change. Now in case of pavement, it is used for the protection of surface. It can also prevent the propagation of cracks from old pavement section to the new overlay section. I'll show you by using an example change. On the top section you can see that there is old overlay and there is a new overlay. Overlay ka meaning kya hai ki agar koi bhi ek pavement hai uske surface pe agar cracks formation ho gaya to aap kya karenge uske upar ek naya layer of bitumen ya asphalt एड करेंगे,
पर होता क्या है, अगर हम जियो सिंथेटिक्स यूज नहीं करते तो वो जो क्रैक का फॉर्मेशन है वो इजिली ओल्ड ओवरले से न्यू ओवरले तक पहुंच जाता है. यू कैन सी इन द टॉप फिगर. और बॉटम फिगर में आप देख सकते हैं, अगर आपने ओल्ड ओवरले के ऊपर एक जियो टेक्सटाइल का लेयर एड किया हो तो वो वहां पे एज अ बैरियर एक्ट करेगा और क्रैक्स इजिली टॉप तक जाएगा नहीं. ठीक है, तो इन दैट वे यू कैन यूज इन केस ऑफ पेमेंट. एंड दिस इज वेरी कॉमन यूज. यू कैन गो टू एनी साइट एंड यू कैन फाइंड दैट इवन द लोकल लेबर्स आर यूजिंग जियो टेक्सटाइल, बट वी आर नॉट एबल टू यूज इट. सो वी शुड अंडरस्टैंड दिस काइंड ऑफ कॉन्सेप्ट ऑल्सो. द अदर मटेरियल इज जियो ग्रिड. द बेसिक प्रॉपर्टीज रिक्वायर्ड आर अपेचर ओपनिंग. लाइक आई टोल्ड यू, बेस्ड ऑन द अमाउंट ऑफ ओपनिंग इट इज हैविंग, यू हैव टू सी अकॉर्डिंग टू योर एप्लीकेशन. जैसा एप्लीकेशन होगा उसके अकॉर्डिंग अपेचर का ओपनिंग होगा. योर थिकनेस ऑफ रिब, जंक्शंस, नंबर ऑफ रिब्स पर मीटर लेंथ, दीज ऑल डिपेंड्स ऑन द एप्लीकेशन ऑफ योर मटेरियल. मास पर यूनिट एरिया, दैट विल गिव यू द वेट ऑफ योर जियोसिंथेटिक, व्हाट इज द टेंसाइल स्ट्रेंथ. सो बेस्ड ऑन योर प्रैक्टिकल एप्लीकेशन यू हैव टू सिलेक्ट दीज प्रॉपर्टीज चेंज. This is one of the example. You can see biaxial composite geogrid. It is a composite material. Along with geogrid, we have used one geotextile also at the bottom. In the same way, you can add at the top also. These traverse members are called as traverse bars. These longitudinal bars are called as ribs. And the connection of bars and ribs is called as node. Back. And the opening is called as aperture. You can see that this is one of the small opening. That way you can change the opening size depending on your application. Okay, change. These are the different kind of grips. हमे सिर्फ material use नहीं करना है, हमे material के साथ उसका testing करना है. Testing के according हमें पता चलेगा कि हमारा material suitable है कि नहीं. हम क्या करते हैं कि सिर्फ एक material decide करते हैं, थोड़े बहुत IS code के values use करते हैं और सीधे एक report बना देते हैं. But testing is very much important. और टेस्टिंग के लिए हमें पता होना चाहिए कि कैसा टाइप ऑफ मशीन यूज करना है. तो दीज आर डिफरेंट काइंड ऑफ ग्रिप्स विच आर यूज टू डू द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑन योर जियोग्रिड. एंड दिस इज द ASTM स्टैंडर्ड विच इज यूज टू फाइंड आउट द टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ जियोग्रिड. चेंज. दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ टेस्टिंग ऑफ जियोग्रिड. यू कैन सी दैट सपोर्ट हैज बीन गिवन एट द टू डिफरेंट रोलर्स, एट द टॉप एंड एट द बॉटम, एंड इट इज स्ट्रेच टू the level up till it is breaking. Change. Now this is very important part in case of retaining ball or other kind of places where you want to do a proper drainage. Again, geonet are used along with geotextile. So basically this is also a composite material, because you can use number of geosynthetic materials together to have a better property or better application at the site. So basically these are used for erosion control works or for drainage purpose. Change. Now the other materials are geomembranes. As I told you, geomembranes are used as a fluid to control the amount of fluid transmission. So we have to see what is the thickness, what is the density, tensile strength, permeability. These are the basic tests you have to conduct on every material. Change. This is one of the tests which is conducted on a geomembrane. You can see that the shape of the material is like a dumbbell. At the top and bottom it is more, and at the middle section it is very thin. So it should be able to at least elongate for 500% of its initial property. But that is the condition. Your geosynthetics should be very strong, and they are strong because they are made of small unit that is called as monomers. Change. So these were the basic properties. The main point of this lecture is to give a brief about all the things which you should use in case of any kind of projects. First of all, we have seen that which are the different types, then we have seen the properties. Now based on these property, which are the different applications of geosynthetics which we can use. First one is railroad, means in case of rail or in case of roads, how we can use. They can be effectively used for the purpose of separation, filtration ke liye use kar sakte hai, drainage ke liye use kar sakte hai. आप उनको एज अ सेपरेशन लेयर बिटवीन सबग्रेड एंड बलास्ट भी यूज कर सकते हो. देन दे कैन बी यूज टू इम्प्रूव द लोड बेरिंग कैपेसिटी. इफ यू विल यूज इन केस ऑफ लूज सॉइल और सॉफ्ट सॉइल, दे कैन ऑल्सो इंक्रीज द बेरिंग कैपेसिटी ऑफ सॉइल, एंड दैट वे यू कैन डिक्रीज द
डिफरेंशियल सेटलमेंट, बिकॉज लूज सॉइल का प्रॉब्लम क्या होता है कि आपको पता नहीं होता कि कब वो सेटल होगा, बिकॉज लूज सॉइल के अंदर क्या होता है कि नीचे फिशेज होते हैं, फिशेज का मीनिंग होता है स्मॉल क्रैक्स जो हमें विजिबल नहीं होते सर्फेस के ऊपर से। तो बाय टाइम क्या होगा, जैसे आप लोडिंग एक्ट करोगे तो लोड के अकॉर्डिंग वो कभी भी सेटल हो जाएगा। तो इन दैट कंडीशन यू कैन इंक्रीज दी सॉइल बेरिंग कैपेसिटी ऑल्सो, इट कैन ऑल्सो बी यूज टू डिक्रीज द अमाउंट ऑफ पंचर हैपनिंग। मतलब अगर हमने एक जियो ग्रिड यूज किया या जियो नेट यूज किया तो उसके नीचे हम जियो फैब्रिक को भी यूज कर सकते हैं जो आपका जियो टेक्सटाइल है, एंड दैट वे यू कैन डिक्रीज दी पंचर एबिलिटी ऑफ एनी लोकेशन। नाउ जियोफॉर्म्स आर वेरी इंटरेस्टिंग मटेरियल्स जो इंडिया में बहुत ज्यादा यूज नहीं हो रहा, बट दे आर वेरी इफेक्टिव। जियोफॉर्म्स क्या होता है कि इट इज ईपीएस काइंड ऑफ बीड्स, मतलब थर्मोकॉल देखा है आपने, तो थर्मोकॉल जैसा एक मटेरियल है जिसे हम यूज करते हैं, विच कैन बी यूज फॉर सबग्रिड और दे कैन बी यूज फॉर एम्बैकमेंट फॉर्मेशन ऑल्सो, जो हम आगे के एप्लीकेशन में देखेंगे चेंज। दिस इज वन एग्जाम्पल यू कैन सी फॉर रेलवे, वी हैव यूज दैट एट द टॉप इमेज, वी हैव ओनली यूज जियो टेक्सटाइल एट द बेस लेवल, दैट इज द level between your ballast and soil, but we can use gabions also. Gabions ka matlab kya hai, they are net kind of formation jiske andar aap ballast ko easily rakh sakte hai aur wo aapke slope ko protection dega jo humne niche ke image mein kiya. To gabion wall se hoga kya ki jab bhi train pass hoga uske vibration ki wajah se, uske impact ki wajah se aapka aggregate displace nahi hoga, aur that way you can easily keep your railway safe. बिकॉज पॉसिबिलिटी क्या होता है डिरेलमेंट का, डिरेलमेंट क्यों हो जाता है बिकॉज ऑफ डिस्प्लेसमेंट ऑफ योर बलास्ट एंड योर स्लीपर्स। सो दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वेर यू कैन यूज एज अ एप्लीकेशन। हाइड्रोलिक स्विचेस, जैसा आप देख सकते हैं कि प्रॉब्लम सबसे ज्यादा किसके अंदर होता है कि आपका कोई भी अथन डैम है या तो फिर अदर काइंड ऑफ कैनल्स है, उस कंडीशंस में क्या होता है कि सीपेज ज्यादा होता है, तो उस कंडीशंस में हम क्या कर सकते हैं कि आप टॉप फिगर में देख सकते हैं कि अथन डैम के कंडीशंस में क्या होता है कि फेरेटिक लाइन देख सकते हैं, ड्रेनेज गैलरीज बना सकते हैं, और वो क्या करेगा आपके वाटर को टूवर्ड्स दी तो पहुंचा देगा। और बॉटम इमेज में आप देख सकते हैं कि अथन डैम में अगर हमें वाटर का इंग्रेस कम करना हो तो हम अपस्ट्रीम साइड पे जीसीएल यूज कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको बताया था जियोसिंथेटिक क्ले लाइनर्स, तो वो क्या करेगा कि इंग्रेस ऑफ वाटर स्टॉप कर देगा। और यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल और उसे प्रॉपरली हम डंप नहीं कर पाते, अगर हम डंप नहीं करेंगे चेंज दिस स्लाइड चेंज। ओके, तो जैसा हमें पता है कि बेस जनरेशन बहुत ज्यादा हो रहा है बिकॉज वी आर डंपिंग एट एवरी लोकेशन, अब उस वजह से क्या हो रहा है कि वो जो वेस्ट है दैट इज इंग्रेसिंग इन द ग्राउंड वाटर और उससे हमारा ग्राउंड वाटर पोल्यूशन हो रहा है, एट द सेम टाइम हमारा सॉइल भी पोल्यूट हो रहा है। तो उस कंडीशंस में हमें ये ध्यान रखना है कि हम जो भी लैंड फिलिंग कर रहे हैं वेस्ट का वो हमें ध्यान रखना है। तो दीज आर द डिफरेंट एप्लीकेशन, जैसे डीवॉटरिंग ऑफ म्युनिसिपल एंड इंडस्ट्रियल स्लज। डीवॉटरिंग का मतलब ये है कि हम जो भी वेस्ट आ रहा है उसका वाटर सेपरेट कर दे और जो वेस्ट है उसको सेपरेट कर दे, ताकि हम जो सॉलिड वेस्ट है उसे ईजिली डंप कर सकेंगे और जो हमारा वाटर है उसे हम फर्दर ट्रीटमेंट के लिए ले जाएंगे। ठीक है, इट कैन बी यूज एज अ लाइनर एंड कवर सिस्टम, it can be used for evaporation system, and it can also be used for animal waste and marine waste change. Now this is very modern thing, geotextile tube. Geotextile tube mein hota kya hai, it is a tube jaisa aap dekh sakte hain lower image mein, jiske andar hum koi bhi dredge material
जैसे आपका सॉइल हो सकता है जिसके अंदर बहुत सारा वाटर कम हो, तो आप क्या करेंगे कि ये जो स्मॉल ओपनिंग्स दिख रहे हैं वो ओपनिंग्स के थ्रू आप सॉइल को जियो ट्यूब के अंदर फिल करेंगे और बाद में उसके अंदर प्रेशर जनरेट होने की वजह से क्या होगा कि जितना भी वाटर है वो बाहर रिलीज हो जाएगा। फिर आप इसी कंडीशन में इसे वो लोकेशन में इजिली यूज कर सकते हैं, आपको वापस मटेरियल निकालने की जरूरत नहीं है। तो इट विल एक्ट एज अ बैरियर ऑल्सो कि कोई सराउंडिंग एप्लीकेशन की वजह से इम्पैक्ट नहीं होगा। तो दिस काइंड ऑफ ट्यूब्स कैन बी अटैच लाइक अ जियोफोम और काइंड ऑफ एनी काइंड ऑफ एप्लीकेशन प्लेसेस चेंज। And this is what we are doing. We are simply dumping the waste. Now, waste की वजह से क्या हो रहा है कि birds menace तो हो ही रहा है, मतलब surrounding में बहुत सारे birds का amount हो जाता है। At the same time क्या होता है कि जब rainfall होता है तो सारा water it is reaching to the surface drain and it is polluting the surrounding water. ठीक है, इन द सेम वे आप देख सकते हैं कि जितना भी वेस्ट है वो सारा इट इज गोइंग इनसाइड द सॉइल आल्सो एंड बाय टाइम इट इज कंटामिनेटिंग द ग्राउंड वाटर एंड द ग्राउंड सॉइल। तो डिक्रीज दिस काइंड ऑफ प्रॉब्लम्स वी कैन यूज जियोसिंथेटिक्स। दिस इज वन एग्जांपल। ऑन द टॉप यू कैन सी दैट एट द टॉप सरफेस वी हैव गिवन, एट द बॉटम मोस्ट लेयर वी आर हैविंग अ जियोमेम्ब्रेन। जियोमेम्ब्रेन का फंक्शन क्या है, टू डिक्रीज द अमाउंट ऑफ वाटर गोइंग इनसाइड द वेस्ट। उसके ऊपर एक ड्रेनेज लेयर है, जो भी सरफेस वाटर आएगा मतलब रेनफॉल अगर होगा तो हमारे वेस्ट के साथ डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में नहीं जाएगा, बट इट विल रीच टू दी साइड रेंज और वो साइड से आप इजिली डिसिपेट कर सकते हैं। अदरवाइज नॉर्मल कंडीशंस में क्या होता था कि जो भी सरफेस वाटर आता था रेनफॉल के थ्रू वो सारा वेस्ट के साथ मिक्स हो जाता था। हमने यहाँ पे क्या है कि हमने साइड रेंज दिए, फिर उसके ऊपर एक हमने फाइबर कवर दिया ताकि वो इजिली वाटर अंदर जाना सके, और उसके टॉप पोर्शन पे हमने वेजिटेशन किए ताकि यू कैन यूज फॉर स्मॉल स्केल वर्क। ऐसा ना हो कि आपने लैंडफिल के लिए एक साइट यूज कर रहे हो तो वहां पे और कुछ होना पड़ो, एंड इट लुक्स वेरी अगली अगर आप उसके ऊपर कुछ कर नहीं रहे। स्मॉल काइंड ऑफ ग्रीनिश काइंड ऑफ एनवायरनमेंट विल गिव यू अ बेटर प्लेस टू लुक एट। लोअर पोर्शन में आप देख सकते हैं कि बॉटम मोस्ट पार्ट पे क्या करना है ताकि वी कैन स्टॉप द इंग्रेस ऑफ लीचैट। लीचैट का मतलब क्या होता है कि जो वेस्ट होता है उसमें से जो लिक्विड रिलीज होता है, बाय टाइम जब वो डिकम्पोज होगा तो धीरे धीरे वो एक लिक्विड जनरेट करेगा। तो लिक्विड क्या करता है, इट डायरेक्टली गोज इन साइड योर ग्राउंड वाटर या ग्राउंड सॉइल। तो उसे डिक्रीज करने के लिए हम क्या करेंगे, टॉप मोस्ट पार्ट पे हम जियो टेक्सटाइल रखेंगे, उसके बाद एक एग्रीगेट का लेयर होगा और उसके बॉटम पार्ट पे वापस एक जियो टेक्सटाइल होगा फॉर सेफ्टी पर्पज। उसके नीचे फिर जियो नेट होगा, देन एट द लोअर पोर्शन यू कैन हैव योर जियो मेम्ब्रेन। इसके नीचे हम GCL भी रख सकते हैं इफ यू वरी अबाउट के बाय टाइम इट इज गोइंग टू रपच्चर और सच काइंड ऑफ थिंग। तो अगर लैंड फिलिंग करना है, बिकॉज ये मॉडर्न एज में क्या हो रहा है कि अमाउंट ऑफ वेस्ट बहुत ज्यादा है और हमारे पास लैंड फिलिंग साइट बहुत कम है, लोगों को पता नहीं है कि ई वेस्ट को कैसे डंप करना है या तो फिर टॉक्सिक वेस्ट है उसको कैसे डंप करना है। तो दीज आर दी मॉडर्न मैथड्स विच कैन बी इजिली यूज फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट। बिकॉज हम क्या करते हैं कि जब हम डंप सही से नहीं करते तो प्रॉब्लम्स लाइक COVID-19 यू कैन सी सच काइंड ऑफ वायरल काइंड ऑफ इन्फेक्शन इज ऑल हैपनिंग बिकॉज ऑफ पुअर काइंड ऑफ अरेंजमेंट एंड पुअर काइंड ऑफ सस्टेनेबल मेजर्स विच वी आर टेकिंग। तो अगर हम फ्यूचर चाहते हैं कि वो सस्टेनेबल हो तो हमें प्रॉपरली यूज करना है मटेरियल्स को, प्रॉपरली डंप भी करना है। चेंज। दिस इज वन एप्लीकेशन जहाँ पे लैंडस्लाइड्स बहुत ज्यादा होता है। वी कैन सी के माउंटेन्स एरिया में होता क्या है कि बहुत सारे लोग की डेथ हो जाती है बिकॉज ऑफ लैंडस्लाइड रीचिंग टू द ट्रेन या बसेस या हाईवेज तक पहुंच जाता है। उस कंडीशन में हम क्या कर सकते हैं, जियोसिंथेटिक रेनफोर्स सॉइल वॉल बना सकते हैं। और हमें जरूरी नहीं कि हम केमिकल जियोसिंथेटिक्स को यूज करें, वी कैन यूज द नेचुरल जियोसिंथेटिक्स ऑल्सो ताकि वो कॉस्ट इफेक्टिव हो, बिकॉज रेलवे है या हाईवेज है उनका लेंथ बहुत लंबा होता है। उस कंडीशंस में हम इतना ज्यादा इन्वेस्ट ना करना चाहे तो हम लोकली अवेलेबल मटेरियल्स को भी इजिली यूज कर सकते हैं। चेंज। दिस इज वन एप्लीकेशन ऑफ जियोफोम्स। जियोफोम्स आर बेसिकली लाइट इन मटेरियल्स और उसे हैंडल करना बहुत आसान होता है। That can decrease the amount of soil transportation because बहुत सारे places पर ऐसा होता है कि expanding soil होती है या soft soil होती है, उस conditions में हमें बहुत सारा soil दूसरे area से मंगवाना पड़ता है। उस conditions में आप क्या कर सकते हैं, you can easily use these kind of geofoam blocks। ठीक है, change। This is one example of our own Tithal। Tithal में क्या हो रहा था कि you can see के ये स्वामीनारायण मंदिर है उसके seashore line पे erosion of सैंड बहुत ज्यादा हो रहा था, शीशोर इरोजन बहुत हो रहा था बिकॉज ऑफ वेव रीचिंग टू दी टेम्पल साइट।
तो यहाँ पे क्या किया, गेबियंस को यूज किया, गेबियंस को देख सकते हैं आपके गेबियंस के अंदर बहुत सारे स्टोन ब्लॉक्स को ऐड किया है और एक स्लोप बना है, और स्लोप बनाने के बाद उसके नीचे एक हॉरिजॉन्टल लेयर भी बनाया किसका, स्टोन का। गेबियंस इसके लिए यूज कर रहे हैं बिकॉज वेव्स का नेचर बहुत स्ट्रांग होता है, तो वो स्टोन इजिली डिस्प्लेस ना हो जाए उसके लिए हमने क्या किया, गेबियंस के अंदर स्टोन को रखा है ताकि वो डिस्प्लेस ना। तो दिस इज वन प्रैक्टिकल एग्जाम जो हमारे नियर बाई साइट में, पर ये हमारा माइंड कभी यूज नहीं होता कि हम रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर पाएंगे। तो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट टू ऑब्जर्व चेंज। दिस इज वन काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट डन बाय आईटी स्टूडेंट इन विच यहाँ पे जो वॉल जैसा आपको दिख रहा है, दिस इज यूज इन केस ऑफ कोस्टल एरिया, मतलब कोई भी ब्रेक वाटर है। ब्रेक वाटर का मतलब क्या होता है, दे आर प्रोटेक्टिव वॉल्स नियर योर शोर लाइन। तो इसके अंदर जो सैक्स यूज किया है, सैक्स इज मेड फ्रॉम जियोसिंथेटिक मटेरियल, उसके अंदर क्ले यूज किया है और सॉरी सैंड यूज किया है और उसको गेबियंस के अंदर रखा है। तो दिस वॉज वन ऑफ द एक्सपेरिमेंट, दैट वे वी कैन ऑल्सो डू सच काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट फॉर बेटर सोसाइटी चेंज। नाउ दिस इज द मेन टॉपिक ऑफ टुडे, दैट वी नीड टू यूज नेचुरल जियोसिंथेटिक्स, बट वी नन ऑफ अस नो अबाउट नेचुरल जियोसिंथेटिक्स और नेचुरल फाइबर्स अवेलेबल नियर अवर साइट। देयर आर मेनी अमाउंट ऑफ फाइबर्स अवेलेबल फ्रॉम एनिमल्स, फ्रॉम प्लांट्स, फ्रॉम various kind of leaves, but we are not using them. Only the jute fibers, they are almost absorbing 15 metric tons of CO2 from atmosphere. Means if you are growing 1 hectare of jute, you can absorb around 15 metric tons of CO2, and it releases around 11 metric tons of oxygen in the atmosphere. That way you can create a better society. Other fibers are coir fibers. Coir fibers basically obtained from coconut. Change. Now we must know how to use these kind of natural fibers, because they are made from natural materials, they are having a possibility of decomposing or degrading by time. So based on application, it can last 4 to 6 years, just like your synthetics, they last for 50 years or 100 years also, but natural fibers don't last from more than 4 to 6 years. So based on your application, you have to see what is the application so that you can understand the site condition. How long do we need them in soil? अब हमें कितना time geosynthetic को use करना है जो हमारे natural geosynthetics है। तो based on application, जैसे अगर कोई soil erosion problem हो, आपने natural geosynthetic use किया तो at least वो 1 साल या 1.5 years रहना चाहिए, ताकि होगा क्या कि जैसे जैसे by time धीरे धीरे vegetation आएगा on the surface, तो वो erosion problem कम हो जाएगा। हम क्या करते हैं कि सारा vegetation cut कर देते हैं, फिर धीरे धीरे क्या होता है, slope failure होना शुरू हो जाता है। पर by using natural geosynthetics आप वहाँ पे क्या करोगे, रेनपोज करोगे बाय यूजिंग नेचुरल जियोसिंथेटिक, और धीरे धीरे जब वेजिटेशन ग्रो होना शुरू होगा तो धीरे धीरे इरोजन भी बंद हो जाएगा। द अदर एग्जांपल इज प्री कंसोलिडेशन चेंज। दिस इज वन एग्जांपल के थिकनेस ऑफ जो हमारे सिंथेटिक पॉलीमर्स है उनका थिकनेस कम होता है, और एज कम तो जितना थिकनेस कम उतना टेंसाइल फोर्सेस ज्यादा। तो फर्स्ट फिगर में आप देख सकते हैं टेंसाइल फोर्स ज्यादा लग रहा है, जैसे हम थिकनेस ऑफ फाइबर बढ़ाएंगे वैसे वैसे टेंसाइल स्ट्रेंथ धीरे धीरे बढ़ता जाएगा। तो हमारे नेचुरल फाइबर्स जो है उनका थिकनेस ज्यादा होता है, तो वी कैन इजीली यूज फॉर टेंसाइल बिहेवियर, मतलब ऐसा एरिया जहाँ पे टेंसाइल फोर्स डोमिनेटिंग है उस कंडीशंस में हम हैवी थिक फाइबर नेचुरल फाइबर्स इजीली यूज कर सकते हैं। चेंज। नाउ बेस्ड ऑन वेजिटेबल्स यू कैन इजीली रिसीव कॉयर फाइबर्स एंड कॉटन फाइबर्स, देन यू कैन फ्रॉम द प्लांट यू कैन ऑब्टेन हेम्प और जूट फाइबर्स, एंड फ्रॉम your fruit fibers they can be easily obtained from pineapple, banana, palmera or sisal. Everyone is knowing about banana fiber, but no one is using it. Banana fiber extract karna easy hai, pineapple fibers extract karna easy hai, aur palm tree se bhi fibers extract karna easy hai. That way you can go for naturally available materials. Jo bhi aapka area hai wahan pe aapko jo fiber mile use karo, aisa koi zaruri nahi hai ki aapko jute fiber hi use karna hai. You can go for other kind of locally available materials also. And that is called a sustainable development change. The other examples are like minerals and animal fibers change. Now coir fibers are basically obtained from coconut by defibering method, in which you are retting the coconut. Retting process ka matlab ye hai ki aap coconut ko water ke andar rakhte hain for 6 or 8 months. Jab aapka coconut soft ho jayega, uske baad by using different machines you can easily remove the coir fibers from the coconut. The length of coconut
coconut fiber is around 5 to 30 centimeter and the diameter is around 0.2 to 0.8 mm. Now this is one of the example. इसके अंदर बहुत सारे मैंने फाइबर्स का नेम किया, बट हमारा मेन पॉइंट है कॉटन, जूट एंड कॉयर. ठीक है, अब ये सारे डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ कंटेंट्स होते हैं. सेलुलोज है, हेमिसेल ग्लूकोज है, पेक्टिन है, लिग्निन है, फैट एंड वैक्स है. और मेन पॉइंट है सेलुलोज एंड लिग्निन. कॉटन के अंदर सेलुलोज ज्यादा होता है, जूट के अंदर कम होता है और कॉयर के अंदर उससे भी कम होता है. सेलुलोज की वजह से क्या होता है कि जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है वो फाइबर्स को मिलती है. लिग्निन क्या करता है, लिग्निन देता है ड्यूरेबिलिटी, हमें ड्यूरेबिलिटी चाहिए. तो एज कम्पेयर टू कॉटन, कॉटन में जीरो है, इन केस ऑफ जूट अराउंड 12% है और इन केस ऑफ कॉयर इट इज अराउंड 46%. तो कॉयर फ्लेक्सिबल कम है बट इट इज मोर ड्यूरेबल, हमें ज्यादा ड्यूरेबल चाहिए. तो बेसिकली आप कॉयर एंड जूट को यूज कर सकते हैं फॉर ड्यूरेबिलिटी पर्पस, पर माइनर एप्लीकेशन के लिए, मेजर एप्लीकेशन के लिए आप यूज नहीं कर सकते बिकॉज वो ज्यादा टाइम रह नहीं पाएंगे. आफ्टर 4 to 6 ईयर दे विल डिग्रेड. ठीक है, तो आप कभी भी कोई टेस्ट कर रहे हो तो आपको ये दो चीज देखनी है कि व्हाट इज द अमाउंट ऑफ सेलुलोज एंड व्हाट इज द अमाउंट ऑफ लिग्निन इन योर नेचुरल फाइबर, एंड दैट वे यू कैन अंडरस्टैंड अगर लिग्निन ज्यादा होगा तो इट इज गोइंग टू बी मोर ड्यूरेबल चेंज. यू कैन सी द मेन पॉइंट इज दीज काइंड ऑफ फाइबर्स आर डन बाय सेमी स्किल्ड लेबर्स, एंड सेमी स्किल्ड लेबर कहाँ से होते हैं, दे आर फ्रॉम विलेज. एंड इफ यू आर डेवलपिंग अ विलेज यू आर इनडायरेक्टली डिक्रीजिंग द अमाउंट ऑफ पॉल्यूशन. बिकॉज होता क्या है कि लोगों को जॉब नहीं मिलता है, विलेजेस आर नॉट एबल टू गेट जॉब और एम्प्लॉयमेंट एंड दे आर नॉट एबल टू वर्क. इन दैट कंडीशन यू कैन ईजिली गिव मोर अमाउंट ऑफ एम्प्लॉयमेंट टू दी विलेजेस, के विलेजेस दे कैन ईजिली ऑब्टेन दी कोकोनट फाइबर्स. यू कैन सी इन द इमेज और नीचे जो मशीन है दे दैट इज यूज टू मेक योर कॉयर फाइबर्स चेंज. दीज आर द मशीन्स विच आर यूज टू फॉर्म दी कॉयर रोप एंड नेट. कॉयर का मीनिंग है जो आपने फाइबर्स रिलीज किए कोकोनट में से. ठीक है, तो उसका जब नेट या रोप आपको बनाना, तो दिस काइंड ऑफ मशीन्स आर यूज एंड इट इज डन एट द विलेज लेवल. तो जितने ज्यादा हम जियोसिंथेटिक यूज करेंगे नेचुरली अवेलेबल मटेरियल से, ठीक है, उतना ज्यादा हमें फायदा होगा टूवर्ड्स अवर विलेजेस चेंज. दिस इज कॉल्ड एज कोकोलॉग. कोकोलॉग एक ऐसा मटेरियल है जो नेचुरल जियोसिंथेटिक से बनाया गया है और इसे यूज करते हैं हम रिवर बैंक्स के अराउंड. जो नदी के किनारे होते हैं वहां पे क्या होता है कि बैंक्स का इरोजन होता है, धीरे धीरे बैंक्स के इरोजन की वजह से फ्लड के प्रॉब्लम्स बढ़ जाते हैं. तो आप क्या कर सकते हैं, कोकोलॉग्स को नियर योर बैंक्स इजिली पुट कर सकते हो, वहां पे रखना है उसे. और इसका फायदा क्या है, इट एडवांस योर मल्चिंग एक्शन. मल्चिंग एक्शन का मतलब क्या है, इट अलाउज वेजिटेशन टू ग्रो इनसाइड इट. तो धीरे धीरे बैंक्स के अराउंड क्या होगा, वेजिटेशन ग्रो होगा. तो कोकोलॉग्स के अंदर आप राइट साइड पे देख सकते हैं कि वेजिटेशन भी इजिली ग्रो हो रहा है. एंड दिस इज डन बाई शर्मा इन 2011. So such kind of reference paper can also be studied for the better understanding and the modern techniques available. Change. This is basically a permeable formwork which is made from locally available material. ठीक है, ये formwork का फायदा क्या है कि this is made from locally available fibers और ये easily क्या होता है कि while doing any kind of concrete work ये परमिएबल होगा, तो आप जब क्योरिंग प्रोसेस करोगे तो इट विल अट्रैक्ट मोर अमाउंट ऑफ वाटर. बिकॉज नेचुरल फाइबर्स के अंदर क्या होता है, इट कैन अब्सॉर्ब अप टू 100% और इट कैन टेक अराउंड 15 to 20% ऑफ वाटर इजिली. चेंज, दिस इज वन एग्जांपल ऑफ एन एम्बैकमेंट. अब रेलवेज के अराउंड क्या होता है, एम्बैकमेंट होता है और जो फ्लैट टेरेन जैसे ही पहुंचेगा तो वहां पे क्या होता है, सॉइल इरोजन के प्रॉब्लम्स होते हैं. तो धीरे धीरे क्या होगा कि पाइपिंग एक्शन का फॉर्मेशन होगा. पाइपिंग एक्शन क्या करेगा कि धीरे धीरे रेल के नीचे से एक होल बनाएगा और वहां पे डिरेलमेंट हो जाएगा. तो दिस काइंड ऑफ एम्बैकमेंट कैन बी मेड स्ट्रॉन्गर बाय यूजिंग जियोसिंथेटिक्स चेंज. तो ऐसे ही क्या किया गया, जूट फाइबर्स का एक नेट बनाया, उसको प्लेस किया एट द एम्बैकमेंट और धीरे धीरे आफ्टर 6 months और आफ्टर 12 months वहां पे वेजिटेशन होना शुरू हो जाएगा. एक बार वेजिटेशन शुरू हो गया उसके बाद आपका स्लोप स्ट्रांग हो गया, फिर आपको जियोसिंथेटिक की जरूरत नहीं है. ठीक है, तो ऐसे माइनर वर्क्स के अंदर हम इजीली हम यूज कर सकते हैं नेचुरली अवेलेबल फाइबर्स चेंज. दिस इज अ वेरी बिग लैंडस्लाइड, सॉरी लैंडफिलिंग साइट है ये. यहाँ पे क्या था कि एक बहुत टॉक्सिक मटेरियल को जियोसाइट को यहाँ पे डंप किया जाता था. ठीक है, तो यहाँ पे नीचे तो जो आपके केमिकली अवेलेबल जियोसिंथेटिक्स है उसको यूज किया था, पर एट दी साइट क्या गया, साइट पे क्या किया है कि जो आपके
जूट फाइबर्स और कॉयर फाइबर्स है उनका मैट बना के साइड पे यूज किया गया ताकि आपका जो लैंड फिलिंग साइट है वो अगली ना दिखे। अदरवाइज होता क्या है कि बहुत स्मेल आता है या लीचेट का अमाउंट जनरेशन बहुत बढ़ जाता है। उस कंडीशन में आप इजिली नेचुरली अवेलेबल जियो सिंथेटिक्स को यूज कर सकते हैं। चेंज नाउ दिस इज अ प्रैक्टिकल एक्सपेरिमेंट डन एट द लैबोरेटरी लेवल। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि पहला जो टेस्ट है दीज ऑल फोर टेस्ट आर डन ऑन प्लेट लोड टेस्ट, मतलब एक प्लेट के ऊपर लोड हमने अप्लाई किया और कितना अमाउंट ऑफ सेटलमेंट हो रहा है वो चेक किया। तो फर्स्ट वन के अंदर क्या है, ओनली क्ले इज यूज्ड। इन सेकंड सीरीज क्ले प्लस ग्रेवल को यूज किया है। थर्ड सीरीज में क्ले प्लस रेनफोर्समेंट जो आपका लोकली अवेलेबल फाइबर्स है उनका, फिर उसके ऊपर ग्रेवल है। और फोर्थ पार्ट में हमने यूज किया क्या है, क्ले प्लस अ लेयर ऑफ जियोसिंथेटिक, अगेन योर ग्रेवल, अगेन अ लेयर ऑफ जियोसिंथेटिक एंड देन अगेन ग्रेवल। मतलब ये दो सीरीज थर्ड एंड फोर्थ में क्या है, एक जियोसिंथेटिक एंड दो जियोसिंथेटिक, ठीक है, ऐसे यूज किया, फिर उनके बिहेवियर को चेक किया गया। चेंज नाउ दिस ग्राफ शोज कि जैसे जैसे लोड इंक्रीमेंट हो रहा था स्ट्रेन कितना हो रहा है, और ये बता किसके लिए रहा है, नेचुरल जियो टेक्सटाइल और पॉलीमर जियो पॉलीमर कोटेड जियो टेक्सटाइल के लिए। आप देख सकते हैं कि जो नेचुरल जियो नेचुरल फाइबर्स है दे आर टेकिंग अराउंड 30 किलो न्यूटन पर मीटर ऑफ लोड, और जो आपका पॉलीमर बेस्ड है इट इज टेकिंग अराउंड 45। तो जो भी हमारे माइनर एप्लीकेशन है वहां पे तो हम इजिली यूज कर ही सकते हैं। इन केस ऑफ मेजर वर्क जहाँ पे स्ट्रेंथ का इश्यू ज्यादा है वहां पे वी कैन गो फॉर पॉलीमर काइंड ऑफ थिंग्स। चेंज नाउ दिस इज द टेस्ट कंडक्टेड ऑन फोर डिफरेंट काइंड ऑफ सैंपल्स जो मैंने आपको बताया था कि जैसे जैसे ऑन द लेफ्ट मोस्ट साइड क्या है थिकनेस ऑफ ग्रेवल लेयर, जैसे जैसे आप ग्रेवल का थिकनेस चेंज करेंगे 100 mm, 150 mm, 200 mm, 250 mm, यू कैन इंक्रीज द अमाउंट ऑफ लोड कैरिंग कैपेसिटी। एट द सेम टाइम ये जो फर्स्ट के बाद सेकेंड जो कॉलम है अनरेनफोर्स्ड सब बेस लेयर, जिसके अंदर हमने कोई भी मटेरियल को यूज नहीं किया था अदर देन क्ले, तो उसके अंदर स्ट्रेंथ बहुत कम आ रही है। यू कैन सी इन केस ऑफ 350 mm ग्रेवल लेयर भी 400 खाली आ रही है। बट इफ यू आर यूजिंग टू लेयर्स ऑफ जियो रेनफोर्समेंट, अगर हमने दो लेयर यूज किए तो वो स्ट्रेंथ डायरेक्ट 400 से 1150 हो जा रहा है। अगर हम खाली एक सिंगल लेयर यूज कर रहे हैं तो खाली 100 का चेंज आ रहा है, बट अगर डबल लेयर यूज किया तो 1150 डायरेक्टली डबल स्ट्रेंथ आ रहा है। वैसा क्यों हो रहा है, बिकॉज अगर हम खाली सिंगल लेयर यूज करेंगे तो जो कॉन्टेक्ट फ्रिक्शन कॉन्टेक्ट आना चाहिए वो बहुत कम होता है, और अगर आप दो लेयर यूज करेंगे तो यू कैन इंक्रीज द अमाउंट ऑफ सॉइल बेरिंग कैपेसिटी। तो जो भी लूज सॉइल है, लोकली अवेलेबल लूज सॉइल है, उस कंडीशन में क्या कर सकते हैं हम, जहाँ पे भी हमें फुटिंग बनाना है या फाउंडेशन बनाना है या कोई भी स्ट्रक्चर बनाना है वहाँ पे हम इजिली नंबर ऑफ लेयर्स इंक्रीज कर सकते हैं ऑफ योर नेचुरली अवेलेबल फाइबर्स, एंड यू कैन यूज एनी काइंड ऑफ स्ट्रक्चर्स ऑन दैट काइंड ऑफ थिंग। तो दीज काइंड ऑफ एक्सपेरिमेंट वी नीड टू डन एट अवर कॉलेज लेवल सो दैट वी कैन यूज नेचुरली अवेलेबल मटेरियल्स फॉर डिफरेंट प्रोजेक्ट्स। चेंज नाउ दीज आर दी सम ऑब्जर्वेशंस के कॉयर टेक्सटाइल एट बेस ऑफ ग्रेवल लेयर डिड नॉट इम्प्रूव द परफॉर्मेंस मच। रीजन इज लो फ्रिक्शन बिटवीन कॉयर एंड सॉफ्ट क्ले। अगर हम खाली एक सिंगल लेयर यूज करें तो हमारा जो फ्रिक्शन आना चाहिए बिटवीन सॉफ्ट सॉइल एंड कॉयर लेयर वो बहुत कम होगा, बट एडिशनल कॉयर टेक्सटाइल एट मिड डेप्थ ऑफ ग्रेवल रिजल्टेड इन सिग्निफिकेंट इम्प्रूवमेंट। अगर हम नंबर ऑफ लेयर्स बढ़ा रहे तो क्या होगा कि द फ्रिक्शन विल बी मोर और आप इजिली यूज कर सकते हो। चेंज नाउ दिस इज द सेकेंड फाइबर दैट इज योर जूट फाइबर। जूट फाइबर का फायदा क्या है कि इट इज वेरी स्ट्रॉन्ग इन नेचर। तो उसका फायदा क्या होता है, इट कैन बी वेरी फाइन और इट कैन बी शेप टू एनी काइंड ऑफ शेप। इनिशियल हाई स्ट्रेंथ होता है, कंसिस्टेंसी ज्यादा होती है, हाई रिजिडिटी होती है, गुड रफनेस होता है, इलोंगेशन इजिली आप उसको कोई भी लेंथ में चेंज कर सकते हो। ड्रैपेबिलिटी होता है, ड्रैपेबिलिटी का मतलब ये है कि वो किस शेप में कितने टाइम तक रह पा रहा है। मल्च एंड क्रिएटिंग ऑफ कंजेनियल माइक्रो क्लाइमेट फॉर प्लांट ग्रोथ, इसका मतलब ये है कि अगर आपने जूट फाइबर्स यूज किए तो मल्चिंग एक्शन को भी इंक्रीज करता है। मतलब अगर आपने कोई भी सॉइल के अंदर यूज किया है तो वो वेजिटेशन को इंक्रीज करेगा। ऐसा नहीं है कि अगर आपने कोई पॉलीमर यूज किया है तो पॉलीमर क्या कर सकता है कि वो वेजिटेशन शायद इंक्रीज ना होने दे, पर अगर आपने नेचुरली अवेलेबल फाइबर्स यूज किए हैं तो वो आपके वेजिटेशन को इंक्रीज करेगा ही। चेंज दीज आर द जूट फाइबर्स यूज इन केस ऑफ एन अ हाईवे। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जूट फाइबर्स को ऐड किया था उसके ऊपर कितना इजिली वेजिटेशन क्रिएट हो गया। ठीक है, इट टेक्स अ लिटिल अमाउंट ऑफ टाइम, ऐसा नहीं कि दो दिन में या एक महीने में हो जाएगा, इट नीड्स सिक्स टू 12 मंथ्स। उसके बाद धीरे धीरे जैसे जैसे वेजिटेशन ग्रो होगा तो वो इरोजन का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चेंज
Now many people are finding the replacement of our steel reinforcement. So bamboo is one of the example. यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बैम्बू को यूज किया है स्टोन कॉलम. बैम्बू के अंदर बैम्बू का एक रिज बनाया है जियो ग्रिड जैसा, और उसके अंदर हमने स्टोन यूज किया है, और उसके ऊपर क्या कर सकते हैं आप, नेचुरली अवेलेबल फाइबर्स को रोल कर सकते हैं, या यू कैन गो फॉर पॉलीमर्स ऑल्सो, बट डिपेंडिंग ऑन यूज दिस काइंड ऑफ बैम्बूज कैन ऑल्सो बी यूज फॉर सस्टेनेबल डेवलपमेंट चेंज. दिस इज द एक्सपेरिमेंट डन के अगर आपने खाली क्ले यूज किया हो, ऑर्डिनरी स्टोन कॉलम यूज किया हो, या तो फिर आपने पॉलीमर यूज किया हो, या तो फिर फुल लेंथ में बैम्बू को आपने यूज किया विद रिस्पेक्ट टू नेचुरली अवेलेबल फाइबर्स. तो ग्रीन लाइन जो है हमारा विद रिस्पेक्ट टू प्रेशर सेटलमेंट, आप देख सकते हैं कि ग्रीन लाइन का बहुत कम है. ग्रीन लाइन क्या बताता है, हमारा जो बैम्बू हमने यूज किया है, और हमारा जो ब्लू लाइन है वो दैट शोज द क्ले वन. अगर खाली क्ले यूज करें तो अमाउंट ऑफ सेटलमेंट बहुत ज्यादा होगा विद रिस्पेक्ट टू योर प्रेशर, पर अगर आपने बैम्बू के कॉलम यूज किए फॉर माइनर पर्पज, नॉट फॉर मेजर वंस, बिकॉज मेजर वन के अंदर आपको ये देखना पड़ेगा कि ड्यूरेबिलिटी क्या है. फॉर माइनर वन वी कैन इजिली गो फॉर बैम्बू कॉलम्स ऑल्सो चेंज. नाउ बेस्ड ऑन डिफरेंट प्रॉपर्टीज इट इज कंपेयर्ड बिटवीन जूट, पॉलिएस्टर एंड पॉलीप्रोपिलीन, यू कैन सी द टेनेसिटी ऑफ जूट फाइबर इज वेरी मच मोर एज कंपेयर टू योर पॉलिएस्टर एंड पॉलीप्रोपिलीन. ब्रेकिंग स्ट्रेंथ इज अ लिटिल बिट लो, मतलब ऐसा है कि जूट फाइबर्स आर स्ट्रॉन्ग बट दे आर नॉट दैट मच स्ट्रॉन्ग एज कम्पेयर टू योर पॉलिएस्टर और पॉलीप्रोपिलीन. ठीक है, पर इलास्टिक यू कैन सी दैट इट इज 75-80%, मीन्स दे आर वेरी इलास्टिक इन नेचर. अगर टेंसाइल फोर्सेस आएगा भी तो दैट विल इजिली टेक दी ऑल द टेंसाइल फोर्स एक्टिंग ऑन इट. एंड दी अमाउंट ऑफ वाटर एब्जॉर्प्शन होता क्या, अगर आपने कोई भी पॉलीमर यूज किया तो दैट विल नॉट एब्जॉर्ब मोर अमाउंट ऑफ वाटर, पर इफ यू आर यूजिंग जूट फाइबर्स या कॉयर फाइबर्स दे विल एब्जॉर्ब मोर अमाउंट ऑफ वाटर, and that way you can increase the amount of vegetation around your structure. Last point is effect of heat. ab hota kya, agar aapne koi bhi geosynthetic ko use kiya in case of any heat place jahan pe heat ka amount bahut zyada hai, jaise aapka pavement hai jahan pe bitumen ka temperature hota hai 145 se 150 degree celsius, us conditions mein kya hoga ki aapke polymers easily behave nahi kar payenge, but jo aapka jute fibers hai they are able to take around 180 degree celsius of temperature also. So that way natural fibers are very important and very strong also. The conclusion of this lecture is that we can help the sustainability by using the naturally available material. We can preserve the available materials right now so that the future generations are also able to use the same amount of material in same quality also. Aisa nahi hona chahiye ki humne water choda hai future ke generation mein ke liye, par it is polluted water. We are continuously polluting the air, we are continuously polluting the ground conditions. We should not do such kind of thing, and we can conserve such kind of proper such kind of materials for future generation also. Problem kya hai ki jitne bhi naturally available materials hai they are having a little less strength. To jitne bhi non critical applications hai ya low volume rural roads hai ya to fir pre consolidation ya erosion control works hai, wahan pe hum hamara natural fibers ko use kar sakte. So this is the conclusion of this lecture. If you want to ask any kind of question, you can ask me. Thank you for the patience. Change. Thank you so much, sir. Now, few questions arises from the students and also our audience. First question is, sir, did geosynthetic help in reducing the decrease of wave calls? Yes, it can be used, because hota kya hai ke main point kya hai geosynthetic ka ke it should be able to retain the material. Ab hoga kya, agar jaise se load aayega uske hisab se kya hoga ke settlement hoga materials ka. जियो सेल करता क्या, सारे मटेरियल्स को एक साथ में रखता है, जैसे सॉइल है या एग्रीगेट से दिख उनको एक ही प्लेस पे रखेगा, तो यू कैन डिक्रीज द थिकनेस आल्सो ऑफ सबग्रेड या और एनी काइंड ऑफ मटेरियल्स. ओके सर, नेक्स्ट क्वेश्चन इज हाउ जियोग्रिड हेल्प टू स्टॉप द सेटलमेंट ऑफ सॉइल. जियोग्रिड का फंक्शन क्या, इट इज टेंसाइल इन नेचर,
अब सेटलमेंट कब होता है, जब आप कोई भी मटेरियल को सेटल होने देंगे। टेंशन नेचर की वजह से क्या होगा कि इट विल कीप द मटेरियल एट द सेम लोकेशन और वो सेटल होने नहीं देगा। दैट इज द मेन पर्पस कि वो टेंसाइल फोर्सेस को इजिली बाहर कर लेता है। तो बेस्ड ऑन द अपर्चर ओपनिंग आपको ये भी ध्यान रखना है कि मटेरियल का साइज अगर बड़ा है तो आपको ओपनिंग का साइज छोटा रखना है। अगर आप ओपनिंग का साइज बहुत बड़ा रखेंगे तो मटेरियल विल इजिली पास फ्रॉम इट, तो आपको वो ध्यान रखना। So next question is, along with tensile strength, is there any property which we can improve while using GeoGrid? While using GeoGrid, you can increase the, what is the first point of the question? Pehla point kya tha question ka? Along with tensile strength, is there any property? Okay. The other properties like it can retain the material, but the other properties like drainage or other separating layer, small kind of things can be done, but the main part is the tensile nature. You cannot stop the filtering of water from GeoGrid, or you cannot stop the small particles passing from the GeoGrid. For that purpose, you need geofabrics or geotextile. Thank you. So, last questions. What about the ultraviolet stability of natural geosynthetics in such important structures of road and roadway or road stabilizers? First point क्या था मैम? What about the ultraviolet stability of natural geosynthetics? Ultraviolet, okay. Now you can see that all the natural materials, they are always exposed to sunlight. When you are drying and you are curing these materials like jute fibers or any kind of other natural fibers, they are already exposed to sunlight. And you can see that the amount of heat transmission they can take is around 180 degrees Celsius. So that is not the problem. You can easily use the ultraviolet rays problem. That can be easily solved by using natural fibers. The main thing is the amount of time. They will not be able to stay for longer, more than 4 years or 5 years. In that condition, if you are going for 10 to 15 years of lifetime of your structure, in that condition, they will not be able to take the degrading properties of your soil. Because soil, kya hota hai, they are decomposing in nature. So, dheere dheere kya karega, aapke material ko decompose karega. In that condition, you can only use for 1 or 2 years. Thank you so much, sir. Thank you for inviting me for this expert lecture. Yes. So you can say any by your side. Thank the college, and I want to thank the principal for inviting me for such good lecture, so that I can share my thoughts with all the students, so that they will also be able to understand what is the basic principle of geosynthetics, how they can use such kind of materials for their project, or they can apply in real world also. Thank you so much, sir. It is our pleasure to have you on this platform, sir. Thank you, sir. Thank you, audience. Thank you, everyone.